बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, आप सब कैसे हैं? स्टूडेंट्स, आप अपनी उर्दू की वर्कबुक निकालिए। सफ़ा नंबर 48 खोलिए। आइए पहले दुआ पढ़ते हैं। रब्बी जिदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। ओके बेटा, अब पढ़ें। दी गई तस्वीर की आखिरी आवाज पहचाने और लिखें। दी गई तस्वीर की आखिरी आवाज, कौन सी आवाज? आखिरी आवाज पहचाने और लिखें। ठीक है, ये है सारी तस्वीर। अब इसको हम पढ़ेंगे और देखेंगे कि आखिरी आवाज कौन सी है और फिर उसको लिखेंगे। ठीक है, ये क्या बना हुआ है? डंडा। क्या है? डंडा। अब इसमें आखिरी आवाज कौन सी आ रही है? डंडा। आ रही है ना, देखिए ये डंडा भी लिखा हुआ है। इसमें क्या लिखा हुआ है आखिर में? अलिफ। आखिरी आवाज कौन सी आ रही है? डंडा, अलिफ। तो हम यहाँ अलिफ लिखेंगे। ठीक है, ये कौन सी तस्वीर है? किताब। किताब। कौन सी आखिरी आवाज आ रही है? आखिरी आवाज पे जोर दीजिए। किताब। ब की आ रही है ना, देखिए ये लिखा हुआ है किताब, और किताब में आखिरी क्या लिखा हुआ है? बे। तो किताब, ब की आवाज आई तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? बे। ठीक है, बे के नीचे एक नुक्ता। ये कौन सी तस्वीर है? सांप। सांप। आखिरी आवाज पहचानिए। सांप। प की आवाज आ रही है ना, देखिए ये लिखा हुआ सांप, पे है ना, सांप। प की आवाज आई तो हम यहाँ पे लिखेंगे। पे के नीचे 3 नुक्ते। ठीक है, ये क्या लिखा हुआ है? रात। देखिए ये रात हो रही है ना, रात। इसमें आखिरी आवाज कौन सी आ रही है? रात। त की आ रही है ना, और देखिए ये लिखा हुआ रात, इसमें क्या लिखा हुआ है? ते। तो रात में किसकी आवाज आती है? ते की आती है। तो हम यहाँ पे ते लिख देंगे। ते के ऊपर 2 नुक्ते। रात। ये कौन सी तस्वीर है? अखरोट। अखरोट। तो अखरोट में किसकी आवाज आ रही है? टे की आवाज आ रही है ना, अखरोट। टे। तो हम यहाँ टे लिखेंगे। ठीक है बेटा, ये क्या बना हुआ है? ताज। ताज। ज की आवाज आ रही है ना ताज में, देखिए ये जीम बना हुआ है तो हम यहाँ के लिखेंगे जीम। चम्मच। चम्मच। चम्मच में किसकी आवाज आ रही है? चम्मच। च की आवाज आ रही है ना, ये देखिए चम्मच लिखा हुआ है, चे बना हुआ है तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? चे। कौ से कज़ा। कौ से कज़ा। इसमें किसकी आवाज आ रही है? कौ से कज़ा। हा की आ रही है ना, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? हे। ठीक है, हे। ओके, इसी तरह सारी तस्वीरों को पढ़िएगा। जैसे ये लिखा हुआ है शाख। शाख। सलाद। सलाद। अंगूर। अंगूर। पहाड़। पहाड़। प्याज। प्याज। घास। घास। खरगोश। खरगोश। बाग। बाग। बर्फ। बर्फ। संदूक। संदूक। नाक। नाक। आग। आग। फूल। फूल। बादाम। बादाम। कान। कान। दरवाजा। दरवाजा। ओके बेटा, इन सारी तस्वीर की आखिरी आवाज को देखिएगा कि कौन सी आ रही है और फिर लिखिएगा। इस सफ़े को मुकम्मल कीजिएगा। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।